इन्हें साम बड़ा सौखा करता है कांग्रेस <laughs> का नवा नुमाइंदाएगा तो लाएगा इन चंगी तरह इसका एंटी सिख चेहरा जो है ये बीजेपी को और भी नुकसान पहुंचाएगा मेरी एक बात सुन लीजिए ये तो जो जो इनको ताम झाम मिला हुआ है सिक्योरिटी मिली हुई है घर मिले हुए हैं उन फेसिलिटीज को रखने के लिए आते टाइम में में से वो ना कहीं प्लस ना खुश जाए जाए कहीं चली तीन घर इनको देकर रखे हुए हैं एक लुधियाना है एक, एक चंडीगढ़ में है एक दिल्ली में है ये बेघर कर दे। रवनीत बिटू कांग्रेस न छाजपा चामिल होने प्रताप बाजवा का आया वा बयान कहा की साडा इस बार नवा कैंडीडेट रवनीत बिटू न ਦੁਦਿਆਲੇ ਤੋਂ ਮਾਨ ਚਕੇ ਰੱਖ ਦਵੇਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਕਿ ਅੱਜ ਰਵਨੀਤ ਬਿੱਟੂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕਾਂਗਰਸ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਭਾਜਪਾ ਜੁਆਇਨ ਕਰ ਲਿਆ ਹੈ ਜਿਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਵੱਡੇ ਲੀਡਰਾਂ ਦੇ ਬਿਆਨ ਆਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਪਹਿਲਾ ਰਾਜਾ ਵੜਿੰਗ ਦਾ ਬਿਆਨ ਆਇਆ ਸੀ ਤੇ ਹੁਣ ਪ੍ਰਤਾਪ ਬਾਜਵਾ ਦਾ ਵੱਡਾ ਬਿਆਨ ਹੈ ਨੂੰ ਵੇਖੋ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਹੀ ਚ ਦੱਸਾਂ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਮਿਹਰ ਕੀਤੀ ਇਹ 2 ਲੱਖ ਵੋਟ ਤੋ ਹਾਰ ਰਿਆ ਸੀ ਸਾਨੂੰ ਇਹ ਪਰੇਸ਼ਾਨੀ ਪਈ ਸੀ ਕਿ ਇਹ ਦਖਰੀਏ ਕੀ ਤਿੰਨ ਵਾਰ ਦੇ ਐਮਪੀ ਹੈ ਸਾਰ ਬਿਆਨ ਸਿੰਘ ਜੀ ਮਹਿਰੂਮ ਦਾ ਗ੍ਰੈਂਡਸਨ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਜਵਾਬ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇਈਏ ਹੂੰ ਇਹਨੇ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਬੜਾ ਸੌਖਾ ਕਰਤਾ ਹੂੰ ਕਾਂਗਰਸ ਦਾ ਨਵਾਂ ਨੁਮਾਇੰਦਾ ਆਏਗਾ ਤੇ ਇਹਦਾ ਮਾਂਜਾ ਲਾਏਗਾ ਉਥੇ ਹੂੰ ਇਹਨੂੰ ਚੰਗੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਨਿਹੰਗਾਂ ਦੇ ਬਾਟੇ ਵਰਗਾ ਮਾਂਜੇਗਾ ਸਰ ਲੱਗਦਾ ਇਹ ਕਾਰਨ ਹੋਊਗਾ ਕਿ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਜਾਰਦਾ ਹੈ ਆਪकी ਤਰਫੋਂ ਪਤਾ ਕਿਹੜਾ ਕਿਹੜਾ ਜਾਂਦਾ ਹੂੰ ਜਿਹੜੇ ਆਦਮੀ ਕਿਸੇ ਆਈਡੀਓਲੋਜੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬੱਝਦੇ ਹੂੰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਤਾਂ ਕੋਈ इस किस्म के लोग कोई पहली बार थोड़ा हुआ है तो बीजेपी तेरह सीटों पे लड़ने तो हो की हो बात हो कह रही है इनके पास तो तेरह खुद के ओरिजिनल तो कैंडिडेट तो कितने जा रहे हैं उधर हमारे आप फिक्र मत कीजिए जो इज्जत वाला है जो खुदार कैंडिडेट है वो तो कोई जाएगा नहीं भाई और इलेक्शन जीत नहीं पाएंगे श्या बेंत सिंह जी का वास्ता देकर इन्होंने फिर वहां गुहार लगाई और मैं तब पार्टी का अध्यक्ष था पंजाब का ये आज से ग्यारह साल पुरानी मैं बात बता रहा हूं तो तब हमारी लीडरशिप ने कहा जी के चलो ठीक है पहली दफा मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनाया यंग है कुछ इससे बड़ी भूलें हुई हैं अपने कॉन्स्टिट्यूंट के साथ ना तो कभी इसी ने किसी का फोन उठाया ना मुलाकात की चलो इसको कोई सेफ पैसेज दे दे एग्जिट दे दे लुधियाना की सबसे इम्पोर्टेंट पार्लियामेंट सीट पर भेजा और आप देखिए सबसे बड़ी अफसोस की बात यह कि आज जब पार्टी को सबसे ज्यादा जरूरत थी मैं हैरान हूं कि साहब बैंक सिंह जी जहां भी बैठे हैं वो अपने पोतरे के इस कदम पर क्या सोचते होंगे रवनीत सिंह बिट्टू जी को मैंने इतना ही कहना है बिट्टू साहब आपने ये जो कदम उठाया अपने, अपने हाथ से अपना गर्दन गर्दन आपने काट ली ये पोलिटिकली मैं समझता हूं अब इलेक्शन बीजेपी की तरफ से ये लड़ेंगे सौ फीसदी मुझे यकीन है कि पंजाब के लोग जो हैं वो जो गदारी करने वाले लोग हैं उनको कभी माफ नहीं करते और इसका रिजल्ट इसी पार्लियामेंट इलेक्शंस में इनको मिल जाएगा वो कल तक तो आप रैलीज कर रहे हो आप तो कांग्रेस के हक की बात कर रहे हो और आज बिना बुलाए कम से कम अगर आप में दम होता सार बंत सिंह के महरूम के आप ग्रैंड सन हो बताकर तो जाते कि मैं जा रहा हूं सुबह तो पता चला आप तो बीजेपी के स्टेज पर बैठे हुए इसका एंटी सिख चेहरा जो है ये बीजेपी को और भी नुकसान पहुंचाएगा मेरी एक बात सुन लीजिए ये तो जो, जो इनको ताम झाम मिला हुआ है सिक्योरिटी मिली हुई है घर मिले हुए हैं उन फैसिलिटीज को रखने के लिए आते टाइम में के मेरे से वो ना खुश जाए कहीं जेड प्लस सिक्योरिटी ना चली जाए तीन घर इनको देकर रखे हुए हैं एक लुधियाना में है एक चंडीगढ़ में है एक दिल्ली में है इतना तो मेरा ख्याल जो वॉइस रॉय हुआ करता था लॉर्ड लौजी उसको इतने घर अंग्रेजों ने नहीं थे दिए जितना इनको इज्जत मान और सम्मान मिला हुआ था कांग्रेस की वजह से तो ये घर जरूर इनके पास रह जाएंगे मगर पंजाबी हमेशा के लिए इनको बेघर कर देंगे बीजेपी को मैं पूछना चाहूंगा बीजेपी वो कट कर तो कर, कोई अपना तो विखा दो कोई अपना ही ले पुराने वो बेचारे डिकी जाते वारी कदों आएगी इन्ह तो की कांग्रेस